हेलो एवरीवन। तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ व्हाट आई ऑर्डर फ्रॉम मिंत्रा। और बहुत ही क्यूट सी ड्रेस है वो गाइस, लेवेंडर कलर की ड्रेस है। और आप लोग जानती हो लेवेंडर कलर कितना कोरियन वाइब्स देता है। और आप जब बीच पे लेवेंडर कलर की मतलब एक कोई चटक सी कलर पहन के जो घूमो तो कितना सुंदर लगता है ना बीच पे। और मैंने बीची वाइब वाली ड्रेसेस का हॉल बनाया हुआ है, तो आप लोग जाके देख सकते हो। उसमें बहुत सारी ड्रेसेस मैंने ऑर्डर करी है और आप लोग देख सकते हो ये कितना सुंदर लग रहा है। मतलब एक नज़र में पसंद आने वाला ड्रेस है ये। और इसमें कटआउट कितना सुंदर लग रहा है गाइस।